तुम लोग जानते हो एक ऐसा जानवर जिसका जन्म आज तक किसी ने रिकॉर्ड ही नहीं किया, ना हम लोग ना ही साइंटिस्ट। मैं बात कर रहा हूँ ईल की, जो नदी और झीलों में आसानी से दिख जाती है। पुराने टाइम में लोग सोचते थे कि ये मछली कीचड़ से अपने आप ही बन जाती है, क्योंकि ना ही इसके बच्चे दिखे और ना ही इनकी माँ। बिल्कुल वैसे ही जैसे बारिश के बाद घास अपने आप उग जाती है। बाद में साइंस ने एक शौक देने वाली बात बताई। ईल असल में समुद्र के गहरे पानी में मिलती है। इंडिया वाली ईल का जन्म इंडियन ओशन में होता है, एग्जैक्ट जगह अभी भी मिस्ट्री है। लेकिन यूरोपियन और अमेरिकन ईल के केस में पता चला कि वो स्टाइगैसो सी नाम के एरिया में पैदा होती है। वीडियो या फोटो नहीं, पर स्ट्रॉन्ग साइंटिफिक प्रूफ जरूर है। सबसे क्रेजी बात सुनोगे, ये मछली नमकीन पानी में पैदा होती है, फिर हजारों मीटर का सफर करके नदियों के मीठे पानी में अपनी जिंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा गुजार देती हैं। और जब बच्चे देने का टाइम आता है, ये वही लंबा सफर वापस समुद्र की ओर तय करती हैं। और उसके बाद वही उनकी डेथ हो जाती है। नीचे के इतने लोग को देखकर ऐसा लगता है कि लाइफ एक मिशन जैसी है, बस एक बार सब्सक्राइब बटन दबाना है।